ये आप देख रहे हैं, ये गौरैयाओं का धूल स्नान है। ये खाली जगह पड़ी है हमारे घर के आस पास में। वो सड़क के किनारे कुछ बालू पड़ी थी, अब उसमें वो धूल स्नान कर रही हैं। ये देखिए, कुछ इधर देखिए ग्रुप में यहाँ पर है। चिड़िया को घर दो, वो अपना वंश वृद्धि करके बड़ी संख्या में तैयार हो जाएगी।